यार चिंटू, पहले आज तू मुझे एक बात बता। क्या? एक गाड़ी खरीदता है, एक गाड़ी बेचता है, फिर दूसरी खरीदता है, फिर एक बाइक बेचता है। अरे बाइक तो तू बेचता ही नहीं है, फिर एक नई खरीद लेता है। कभी नई घड़ी, कभी नया मोबाइल। तो तू सच सच बता, तू क्या करता है तू? दरअसल मैं शाम को दारू पीता हूं। तो सारा दिन क्या करता है? शाम का इंतजार।